Hello everyone. Very good. Good evening. I hope that I am audible to all of you. Now is it okay? Very good evening, everyone. Vrinda, Rashmi, Sarvesh, Manglis, everyone, a very good evening. I hope now my voice is reaching out to you. There was a little glitch. I guess now it is resolved and you can hear me properly. A very good evening, Amma. Good evening, Aditya. So I guess I am clearly audible to all of you. Great. Great, wonderful. If you can hear me, that's wonderful. So the first topic today that we'll be starting is India and China. The Tawang issue that you might have heard of. So we'll be talking about that. ठीक है, मुझे लगभग लोगों को पता ही होगा कि क्या है इसमें issue, I know. Hello, Vani beta. A very good evening. So I hope that most of you are aware. Still, I want to talk about the thing because it is important. And I believe that you can find a question related to some of the locations. Especially if Northeast is in news, it is always important. Plus the border issue, it becomes more important. So even the smaller places which are coming in news can become a big news. And hence it is important that we know about this area. So as usual, first I'll talk about the places, जो सीधे places आपको पूछे जा सकते हैं. So we'll talk about that and then we'll move forward to rest of the things about a little brief history of why exactly it is happening and the things like that. Okay, good evening Protius. So everyone settle down so that we can continue talking about the issue. Okay, so the first thing that I want everyone to focus on is this region. Okay, this is Arunachal Pradesh. This is something that is important. And we are going to talk about the Arunachal Pradesh. Okay, so everyone settle down. If you look at Arunachal Pradesh, okay, so this is the place where Yuddhabhyas, okay, the exercise of the armies to prepare for the worst, okay, between US and India was there. Okay, this is Yangtze where this was happening and this is the whole of the territory which is Tawang. Okay, Tawang district in Arunachal Pradesh, this is in news. Ab skirmishes agar is zone ki hi baat karte hain hum, theek hai, to there are 13 spots where we see that every now and then some kind of conflict is between in the Indian Army and PLA. ठीक है, नो सूरज बेटा, इट इज ज्योग्राफी, आई डोंट नो वाई इट इज द नोटिफिकेशन. गुड इवनिंग ममता, ये अचानक ऐसा कैसे हो रहा है, आई डोंट नो. दिस इज करंट अफेयर्स क्लासेस. आई आर शाम को कहां हो रहा है सूरज, करंट होता है, प्रॉब्ली यू आर कंफ्यूज. ओके, सो द प्लेस विच वॉज इन न्यूज इज here. Okay, Tawang जो टाउन है, बहुत बार न्यूज में आ रहा है कि इट इज ओनली 25 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम Tawang. सो मेनी ऑफ द पीपल आर थिंकिंग दैट प्रॉब्ली दिस इज सम एरिया विच इज नियर टू द टाउन. वी आर टॉकिंग अबाउट द होल डिस्ट्रिक्ट एंड देयर आर मेनी फ्लैश पॉइंट्स जहां पे लड़ाई हो जाती है. ठीक है, और लड़ाई मतलब क्या है कि गोलियां नहीं चलनी है इंडिया और चाइना में. क्यों नहीं चलती है, क्या है, विल टॉक अबाउट एवरीथिंग. ओके, बट नाउ यू हैव टू लुक एट सम ऑफ द
पॉइंट्स वेयर द मोर कॉन्फ्लिक्ट्स, जहां ज्यादा दिक्कतें आ रही हैं. ओके, सो नामखाचू, सुमदोरांग, आसाफिला, लोंगजू एंड यांगसे, ये सारे पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हमेशा से रहे. दे आर ऑलवेज ए पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट. एंड टू मोर पॉइंट्स विच इज अराउंड दोज प्लेसेस फ्रॉम वेयर योर रिवर ब्रह्मपुत्र एंटर्स. ओके, दिस इज फिशटेल वन एंड फिशटेल टू. इट इज इन दिबांग वैली. ओके, सो बेसिकली वो तवांग से दूर है, ये आपको जानना है. ऑल दीज प्लेसेस आर इंपॉर्टेंट. ओके, सो दिस इज, आई होप एवरीबडी इज क्लियर विद द प्लेसेस. बट नाउ विल ट्राई एंड डिस्कस की वाई देर इज अ कंफ्लिक्ट, आखिर ये लड़ाई हो क्यों रही है. ओके, सूरज करंट अफेयर्स रिलेटेड टू आई आर इसी में हो जा रहा है. ठीक है, सभी बता रहे हैं, तो आई आर का स्पेसिफिक करंट अफेयर्स क्यों चाहिए आपको? ये आई आर ही है ना, इंटरनेशनल रिलेशन पे हम बात करेंगे आज. सो स्पेसिफिकली इफ यू वॉन्ट दैट आई टॉक टू द पीपल, लेट्स होप विल हैव सम क्लासेस फॉर आई आर एज वेल. बट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ ज्योग्राफी ओनली आई एम टॉकिंग, बट आई ऑल्सो टॉक अबाउट हाउ दिस रिलेशन बिटवीन इंडिया एंड चाइना इज अराउंड द लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल. ठीक है, दिस लाइन दैट यू नो एज लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल. ओके, सो इफ यू आर लुकिंग एट दीज लाइन्स, वी ऑलवेज मेक दीज लाइन्स एज आर बॉर्डर्स. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट दिस एल ए सी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इज समथिंग दैट इज नॉट रिकॉग्नाइज बाई चाइना. एज पर इंडिया इट इज अराउंड 3400 किलोमीटर्स, पर चाइना क्या कहता है कि इट इज ओनली 2000 किलोमीटर्स. सो दे आर नॉट रेडी टू रिकॉग्नाइज दिस थिंग. और यह ऐसा हो क्यों रहा है, वाई दिस इज हैपनिंग? ओके, सो वाई सच कंडीशन इज देयर बिटवीन इंडिया एंड चाइना, वाई चाइना इज नॉट रेडी टू एक्सेप्ट एनीथिंग? सो विल हैव टू गो बैक इन हिस्ट्री, विल हैव टू अंडरस्टैंड दैट समथिंग हैपेंड इन द पास्ट विच हैज एक्चुअली क्रिएटेड ए कंफ्यूजन इन द माइंड्स ऑफ बोथ द गवर्नमेंट्स. ओके, इंडिया एंड चाइना, दो इंडिया वॉज वेरी क्लियर बिकॉज वन ऑफ द पार्टीज विच वॉज इन्वॉल्व वॉज ब्रिटिश इंडिया. And China, which claims to have control over this area, was not having its own identity. Its borders, territories definitely have changed. वो बदल चुके हैं, वो पहले जैसा है नहीं अभी. ठीक है, तो इस चीज को समझना जरूरी है. I hope that everybody is clear with the places, because any of these places can appear in the exam. You have to make sure that you are remembering this. Okay? Now let's talk about the period 1914. ठीक है, where all the conflicts started. So here there was a Simla Accord. ठीक है, यहां पर क्या है कि आपका एक Simla Agreement हुआ था, and this was under the territory of British India. Okay, it was under the territory of British India. Tibet and China also participated. यानी यह समझना है कि उस समय तिब्बत अलग था. Okay, Tibet was not part of China at that point in time. Okay, so Simla Convention or Simla Agreement, इसे Simla Convention भी कहते हैं. And during this time period, the borders were decided. ठीक है, border decide कर दिया गया. Tibet was okay with it. British India, of course, was okay with it. China at that point in time did not had the power to sway anything. तो वो भी मान गए. ठीक है, but when the communists took power in China, things started changing. ठीक है, when communists took power in China, okay, the intentions were very clear from the start only. शुरू से ही क्या है, बहुत ही clear intentions थे China के. पहले उन्होंने क्या है, तिब्बत को control किया. ठीक है, they took control over Tibet, and now the Indian government knew ki something is going to happen. And because of this thing, the borders were like having no army, no troops. Jo border aap yahan dekh rahe hain, yahan koi troop nahi tha. Theek hai, 1914 mein agreement ho gayi aur sab log maan gaye ki aisa hi rehne wala hai. But 1954, suddenly it occurred to the then government of India that if you leave everything like that, probably they'll capture some of the part. Lekin in order to not irk China, चाइना को बहुत ज्यादा परेशानी ना हो जाए, लड़ाई ही ना हो जाए, इसलिए हमने क्या किया, वी जस्ट मेड श्योर कि सम ऑफ द आर्मी इज इन तवांग.
तवान में जाके क्या है हमारी आर्मी सेट हो गई, ठीक है। एंड व्हेन द आर्मी पोस्ट वाज देयर, नाउ बिगेन द एक्चुअल गेम, ठीक है। जैसे ही आर्मी ने तवान को जाके क्लेम किया, सो व्हाट चाइना डिड, दे डिक्लेयर्ड होल ऑफ अरुणाचल प्रदेश एज जांगनान, दैट इज साउथ तिब्बत। उन्होंने बोला ये तो साउथ तिब्बत है, हाउ कैन यू कंट्रोल दिस एरिया, आप इस एरिया पे को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। एंड द टॉक्स स्टार्टेड इन द ईयर 1960, ओके, द देन प्रीमियर झाओ एनलाई, ओके, ऑफ चाइना, झाओ एनलाई एंड पंडित नेहरू आर एक्स प्राइम मिनिस्टर बोथ मेट एंड डिसाइडेड कि हम क्या कर सकते हैं कि विल सेंड द आर्मीज, ओके, विल सेंड द आर्मीज सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड, कम टू एन अंडरस्टैंडिंग कि हमारा बॉर्डर कहां है। इन ऑर्डर टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग फॉर द बॉर्डर्स दे अलाउड द ट्रूप्स टू बी बींग स्टेड देयर, ठीक है। बट अगेन द चाइनीज इंटेंशंस वे आर नॉट क्लियर एंड दे वेर नॉट हैप्पी। उन्होंने बोला कि नहीं हमारे साथ क्या है कि हम इसको नहीं मानेंगे। एंड जब वो कुछ नहीं कर पाए, ओके, सो इन द ईयर 1962 द पीपल्स लिबरेशन आर्मी, दैट इज द चाइनीज आर्मी पीएलए, उन्होंने अरुणाचल पे अटैक कर दिया। एंड एट दैट पॉइंट इन टाइम वी वेर नॉट प्रिपेयर्ड इनफ, ओके। तो एक तरह से देखा जाए तो इंडियन आर्मी को पीछे हटना पड़ा, दो वी गेव ए फाइट, ओके, वी फॉट वेल, बट we had to accept the defeat and we had to back off. And from then onwards, but conditions changed because of some support here and there, they had to go back. ठीक है, traditionally जो वो claim कर रहे थे वो नहीं कर पाए, उनको वापस जाना पड़ा. Then after some of the things kept happening, 1981 again they tried, okay, but Indian army was able to protect the territory. 1987 again they tried and they lost many men. जैसा आपका डोकलाम में हुआ था, ठीक है, द 2017 इंसिडेंट व्हेन देयर वाज ए स्टैंड ऑफ फॉर ए वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम ऑलमोस्ट 17 मंथ्स, तो वैसा ही स्टैंड ऑफ एक उस समय हुआ जहां चाइनीज लोगों ने जान गंवाई। तो चाइना वाज लाइक दे अंडरस्टूड कि इफ वी ट्राई टू डू दिस थिंग अगेन इवन आर मैन विल गेट किल्ड, ठीक है, क्योंकि उसको लगता है कि वो बहुत पावरफुल है। China thinks that they are very powerful and this is the thing that irks them more, कि India हमें मना क्यों कर देता है। And India was resolute that they will not allow. And then again 2017 happened and now Tawang. लेकिन Tawang हुआ क्यों, ठीक है, Tawang में आने का, Yangtze में आने का main purpose क्या था, because they were not happy that this युद्ध अभ्यास is happening there, ठीक है, युद्ध अभ्यास वहां हो रहा है, उससे वो काफी नाराज थे और उन्होंने प्रोटेस्ट करने की कोशिश की। एंड इनिशियली व्हाट यूज्ड टू हैपन, व्हेनेवर अ सेंट्रल मिनिस्टर वाज विजिटिंग दैट प्लेस, दे यूज्ड टू अपोज कि इंडियन गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट वहां क्लेम नहीं कर सकती है। बट लकीली द मूव ऑफ दिस गवर्नमेंट, दे ब्रॉट अ मिनिस्टर इन किरण रिजिजू हु बिलोंग्स टू द स्टेट। अब वो जाते भी हैं, तवांग चले जाए, कहीं भी चला जाए, वो कुछ कह ही नहीं सकते हैं, बिकॉज ही इज द लोकल ऑफ दैट एरिया। सो इन अ सेंस इंडिया डिफीटेड देम इन द diplomatic manner as well, okay, so this is something that is happening in Tawang. It's still there are problems but not as big as that happened in Doklam, jo Doklam mein hua tha utni badi problem nahi hai, but abhi aapko pata hai ki China is something which will not stay quiet whatever you do, aap kuch bhi kar lijiye China chup nahi baithne wala hai. A very good evening Vikram Dheeraj, a very good evening, okay. Now if we look at the another move that happened more recently, ab inko ye samajh mein aaya ki abhi Tawang mein to nahi kar sakte, wahan reinforcement bhi hai, media bhi hai, sab kuch ho gaya hai, okay. And now things have changed. A very good evening everyone, settle down. Now what happened, they understood ki if they try to get into this area they will not be able to win, so again they went back to the very area, the Tri Junction, okay, this area, द चुंबी वैली, चुंबी वैली के पास चाइना में आपका क्या है, डोकलाम है, ओके, सो दिस इज द मोस्ट रीसेंट थिंग दैट दे डिड। अभी तवांग में उनकी दाल नहीं गली, उन्हें दिक्कत हो रही थी, सो दे मेड ए हैंगिंग ब्रिज
very nearby to the Doklam area. Okay, the Torsa Nala. ठीक है, this is in news. यहां पे क्या, एक छोटी सी stream है. Okay, very small stream, that is Torsa Nala. Torsa Nala. यहां पे क्या किया, इन्होंने एक hanging bridge बना दिया. Okay, if you have heard of the hanging bridges, they are like not very strong bridges, but they are like rope पे क्या है कि बना देते हैं रोप के हेल्प से, और लोग इसमें क्या है कि चल के जाते हैं इसके ऊपर. तो दिस काइंड ऑफ ब्रिज दे मेड, उन्होंने ऐसी एक ब्रिज को यहां पे बना दिया है. एंड दिस इज अगेन ए फ्लैश पॉइंट. व्हाई? बिकॉज दे वांट टू इंडिकेट दैट दिस एरिया, द चिकन नेक एरिया ऑफ इंडिया इज स्टिल इन देयर रीच. ठीक है, तो द ट्राई जंक्शन ऑफ इंडिया, भूटान एंड चाइना, अगेन सिक्किम और भूटान के बीच, यहां पे दे हैव स्टार्टेड द एक्टिविटी. इट मींस दैट चाइना इज नॉट गोइंग टू स्लो डाउन, नाइदर दे आर गोइंग टू लीव दिस एरिया सो इजिली. ओके, दे विल बी क्रिएटिंग प्रॉब्लम्स फॉर अस इवन इन द नियर फ्यूचर. ओके, सो यू हैव टू मेक श्योर दैट यू विल फॉलो दिस थिंग. एंड डू रिमेंबर दैट इंडिया क्लेम्स दैट वी हैव बॉर्डर्स ऑफ 3488 किलोमीटर्स, बट चाइना सेज दैट द बॉर्डर इज ओनली 2000 किलोमीटर्स, एंड दे आर नॉट रेडी टू except that China is not part of them. Okay, so this is a big problem, and this news, Pratyush beta, so you just have to make sure that you are following these news and the places which are in news. To unko kya hai, dhyan deke padhenge, kyunki exam mein aane ke chances bahut high hain. You'll see that some of these places that we have discussed can appear in the newspaper. So I hope that everybody is clear with some sort of history. हमने बहुत डिटेल में बात नहीं की है, बट वी हैव सीन की व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड बिटवीन इंडिया एंड चाइना. ओके, एंड हर दिन कुछ ना कुछ आने वाला ही है. ओके, सो देन विल बी फॉलोइंग दिस थिंग. नाउ विल लुक एट सम मोर न्यूज आइटम्स विच आर इंपॉर्टेंट स्पेशली फॉर योर प्रीलिम्स एग्जाम. अभी काफी चीजें न्यूज में चल रही हैं और इस पे क्वेश्चन बन सकता है. ओके, सो नमामि गंगे एंड अर्थ गंगा, we had discussed this thing in some of our previous lectures as well, so maybe I'll want to bring your attention to this topic as well. theek hai, fir se ye news mein hai, to aapko ye samajhna hai ki maybe you'll find a question on namami ganga aur arth ganga. Okay, because this year I think that it has been news for different reasons, maybe 20 times. theek hai, aise normally ye kaam ho raha hai wo kaam ho raha hai to theek hai, but now they are changing the policies, now they are doing something different. Even the United Nations recognized some of the efforts that are being done in India to save Ganga river. Okay, so Namami Gange program is going to be important. So more recently, abhi kya hua hai, the Union Minister of Jal Shakti, okay, 10th meeting of the Empowered Task Force of National Mission on Clean Ganga hua tha. Okay, National Mission on Clean Ganga. The 10th meeting happened recently. Okay, so this is important because it was chaired by Prime Minister. Prime Minister khud involved hai, and it comes under Union Ministry of Jal Shakti. Okay, so Empowered Task Force hai, who are taking care of the Namami Gange or National Mission on Clean Ganga. Okay, so some of the points are important here. The first one is that Prime Minister has urged the ministry and the all other stakeholders to make sure that this Namami Gange program is modeled like Earth Ganga. Theek hai, so Earth Ganga or Namami Gange, we had discussed, kitne logon ko yaad hai ki Namami Gange mein kya hota hai and अर्थ गंगा में क्या होता है. सो आई वॉन्ट टू नो फ्रॉम यू बिकॉज वी हैड डिस्कस्ड बोथ द थिंग्स इन द पास्ट एज वेल. ओके, लेट मी नो इसके बारे में आप कितने लोगों को पता है, नमामि गंगे एंड अर्थ गंगा. लास्ट टाइम, ओके नॉट लास्ट टाइम बट फ्यू वीक्स अर्लियर ओनली वी हैड डिस्कस्ड अबाउट दिस थिंग. सो प्रोत्योस, या वृंदा, प्रोत्योस, विक्रम, सूरज, एवरीवन,
ममता वाणी, इसके बारे में आपको क्या पता है? व्हाट इज नमामि गंगा? ओके, आई विल कम बैक अगेन टू द नेशनल मिशन ऑन क्लीन गंगा एंड द 10th मीटिंग, एवरीथिंग विल बी डिस्कसिंग, बट जस्ट लेट मी नो कि व्हाट यू रिमेंबर, बिकॉज आई हैड टोल्ड दिस थिंग फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग कि इफ देयर इज अ फ्लैगशिप प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट, अगर कोई भी फ्लैगशिप प्रोग्राम है गवर्नमेंट का तो वो काफी इंपॉर्टेंट है, उनमें से एक है ये नमामि गंगा. ओके, सो नमामि गंगा प्रोग्राम, द इंटीग्रेटेड कंजर्वेशन प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट फॉर गंगा रिवर. ओके, कब स्टार्ट हुआ था? द वेरी ईयर व्हेन दिस गवर्नमेंट ओके वाज इन पावर फॉर द फर्स्ट टाइम, 2014 में हुआ था, एंड दिस इज अ फ्लैगशिप प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट, सो इट इज इंपॉर्टेंट एवरी ईयर. इसका मोटो क्या था? ओके सूरज बेटा, दिस इज योर फर्स्ट क्लास, नॉट एन इशू, बट रेस्ट ऑफ द पीपल हु हैव अटेंडेड द प्रीवियस लेक्चर्स एज वेल, एटलीस्ट दे नीड टू पार्टिसिपेट, कम से कम वो तो बता सकते हैं उनको क्या पता है. ओके ठीक है रश्मि बेटा, यू आर क्लोज इनफ. ओके नी या वेरी गुड. हाँ वृंदा बेटा, नमामि गंगे 2014, एटलीस्ट यू रिमेंबर द थिंग्स. ओके that is good that at least you people remember some of the things, and it has twin objectives. Theek hai, do objectives se. First thing is you have to remember these objectives, nahi to mix hongi cheeze. Theek hai, you just have to make sure that you remember the real objectives that the government talked about. First one was the control of pollution, you need to control the pollution that Ganga river has, it is related to pollution. And the other one is related to the conservation measures. ठीक है, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं इसके मोटो के बारे में. हाँ वृंदा बेटा, वेरी गुड. मंगलेश गुड. ओके सो दीज टू थिंग्स, कंजर्वेशन एंड रेजुबिनेशन ऑफ द नेशनल रिवर गंगा. ओके कंजर्वेशन प्लस रेजुबिनेशन ऑफ गंगा रिवर, ये टारगेट है. ठीक है, टू मेजर टारगेट्स आर देयर. बट अर्थ गंगा की जब हम बात करते हैं, ठीक है, तो अर्थ गंगा में क्या है? इट हैज बोथ दीज थिंग्स बिकॉज इट टॉक्स अबाउट सस्टेनेबल डेवलपमेंट. अर्थ गंगा में मनी ओनली इन्वॉल्व नहीं है. ओके नॉट ओनली मनी इज इन्वॉल्व, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट दिस दो अर्थ इज देयर, तो इससे आप यह समझ सकते हैं कि इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस पे फोकस है. बट The focus of this thing is sustainable development as well. Okay, so sustainable development of Ganga and its surrounding areas by focusing on economic activities related to the river. Okay, so this has sustainable development. That itself means that we'll try to reduce the pollution plus कंजर्वेशन एंड रेजुबिनेशन इज इंक्लूडेड. तो ये ज्यादा ब्रॉड टर्म है जब हम अर्थ गंगा की बात करते हैं. ओके एंड वी आर ऑल्सो फोकसिंग ऑन द इकोनॉमिक एक्टिविटीज. ओके बाय फोकसिंग ऑन इकोनॉमिक एक्टिविटीज रिलेटेड टू गंगा रिवर एंड इट्स सराउंडिंग, ओके सो दिस इज समथिंग विच इज द मेन डिफरेंस बिटवीन द टू. अगर ये प्रिलिम्स में ये क्वेश्चन आता है देन ऑल्सो यू हैव टू आइडेंटिफाई दिस पॉइंट ओनली. ओके यू हैव टू मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड दैट अर्थ गंगा, नाम सुनने से हमें लगता है कि इट इज नॉट एनकम्पासिंग एवरीथिंग. ओके ये ब्रॉड लगता है नमामि गंगे, बट दिस हैज ए ब्रॉडर पर्सपेक्टिव एंड दिस इज द रीजन दैट आर प्राइम मिनिस्टर requested everyone to focus on Earth Ganga. Okay, because iska wala part apne aap hi usme cover ho ja raha hai. Theek hai, now ab Earth Ganga ki agar hum baat karte hain to isme do cheeze already government push kar rahi hai. There are two things which the government is already pushing, ghat mein heart. Okay, if we talk about ghat mein heart, okay, heart is something
विच कैन बी ऑफ, आप कुछ बेच सकते हैं वहां पे, दुकानें छोटी छोटी जो कि हार्मफुल नहीं हो, जिसकी वजह से वहां पॉल्यूशन नहीं हो. ओके, सो दिस इज ऑलरेडी द फोकस ऑफ द गवर्नमेंट. एंड सेकेंड थिंग इज यू कैनॉट ब्रिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट अंटिल एंड अनलेस पीपल हैव लाइवलीहुड्स. ठीक है, सिर्फ गवर्नमेंट पैसा देती रहेगी तो आपकी लाइफ स्टाइल बहुत चेंज हो जाएगी, ऐसा नहीं है. सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स आर टू सिक्योर यू, नॉट टू इंप्रूव एवरीथिंग दैट यू हैव. गवर्नमेंट कैनॉट डू दैट बाई गिविंग यू मनी ओनली. ओके, सो दे ऑल्सो हैव ए मिशन ऑफ जलज लाइवलीहुड मॉडल. ओके, सो जलज लाइवलीहुड मॉडल. ठीक है, सो By including these two things, we can bring a lot of changes to the lives of the people. जिसमें आपका क्या है, economic activities वाली चीजें भी complete हो रही हैं. Plus, you also have an advantage of the main idea of keeping the Ganga clean and rejuvenating and conserving it. Okay? So this is something that can be achieved. तो ये इसके लिए भी news में रहा है. And now one more thing which is good about this program is that it has been Ganga project jo chal raha hai, theek hai, it has been recognized by the United Nations. Okay, so the project has been recognized by UN aur ye within a week hua hai, dono ek ke baad ek hui hai. Recognized by UN. Okay, so they have a program. They have a program. United Nation का एक program चलता है. उसमें आपका क्या है, the UN decade of 10 pioneering initiatives. Okay, UN decade of 10 pioneering initiatives. And this is an initiative which is important because आपका एक decade में 10 initiatives को वो recognition मिलने वाली थी, उसमें से नमामि गंगे is chosen. Okay, so नमामि गंगे has been chosen. It means that the United Nation and the related organizations are going to help us with the target under नमामि गंगे. ठीक है, जो हमने इसमें target किया हुआ है कि pollution से free करना है, हमने जो टारगेट किया हुआ है कि रेजुविनेट करना है, रेस्टोर करना है इट्स नेचुरल प्रिस्टीन ब्यूटी को, विल बी एबल टू अचीव दैट. ओके, सो विल बी एबल टू अचीव दैट. हाँ मंगलेश बेटा, वेरी गुड, यू हैव रेड थिंग्स वेल, दैट्स वंडरफुल. और ये यूएन की तरफ से कर कौन रहा है, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम प्लस फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन. सो यू हैव टू रिमेंबर दीज टू, कौन कौन इन्वॉल्व है, यूएनईपी एंड एफएओ. ओके, एंड व्हाट दे आर गोइंग टू डू व्हेन यूएन हैज रिकॉग्नाइज्ड, तो कुछ तो ये ऐसा कर रहे होंगे जिससे हमें फायदा हो जाए. तो इनमें क्या है, दे विल प्रमोट द आइडिया दैट द गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू डू. सो दे विल डू व्हाट, दे विल डू द प्रमोशन ऑफ नमामि गंगे. ओके, द फर्स्ट गुड थिंग अबाउट इज they'll promote it, plus they'll advise us about the best practices जो दूसरी जगह हो रही हैं. तो सबसे best practices जो हैं, they'll advise us. Okay, and third and most important factor, सबसे ज्यादा दिक्कत किस पे आती है, finances में आती है. So they'll also help with the funding. Okay, so whenever you are doing a program, whenever you are pursuing a program, the major challenge is of funding. So we are getting the promotion, we are getting the advice, and we are also getting the funding. So this is something which is really positive for the Namami Gange program, plus a big positive for the Indian government. Okay, so you have to make sure that you follow this thing. You'll remember UNEP FAO, UN decade 10 pioneering initiatives. You have to make sure that you are remembering this. Okay, now we'll talk about something that the government is doing for
द फार्मर्स, ठीक है, जो डिप्राइव लोग हैं उनके लिए भी गवर्नमेंट कुछ चीजें कर रही है, स्पेशली द फार्मर्स. वी नो दैट दे आर द पीपल हु आर डिस्ट्रेस्ड बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज. ओके, सो देयर इज अ प्रोग्राम, नॉट प्रोग्राम, देयर इज अ सिस्टम दैट द गवर्नमेंट हैज डेवलप्ड विच वी कॉल एज कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम. विल टॉक अबाउट कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम. Okay, बहुत सारा क्या है कि एक्टिविटी हो रही है अभी, फीफा भी चल रहा था तो बहुत सारे लोग मिस कर गए होंगे काफी न्यूज को. ओके, सो वर्ल्ड कप प्लस इंडिया चाइना क्लैश, तो पूरा पेपर उसी से भरा हुआ रह रहा था, तो मेनी ऑफ द पीपल माइट हैव मिस्ड दीज थिंग्स, बट दीज आर इंपॉर्टेंट. ओके, सो कृषि DSS, इसको शॉर्ट फॉर्म है कृषि DSS. ओके, so if you see this thing in exam you have to recognize that it is related to the farmers. ye farmers ke liye kiya ja raha hai, theek hai, and this is by the union agriculture ministry. okay, and it is in the lines of gati shakti by union agricultural ministry and on the lines of gati shakti, in line with gati shakti mission of the government. okay, so programs and policies, you'll maybe see this thing in detail, but it is related to agriculture, so I'm covering it. okay, isme kya hai ki the government has decided that they will be using geospatial technologies and create data. जियोस्पेशियल मतलब सैटेलाइट सिस्टम का यूज करेंगे. द जियोस्पेशियल सिस्टम विल बी यूटिलाइज्ड टू क्रिएट डेटा रिलेटेड टू एग्रीकल्चर. ओके, अब इसमें क्या है कि आपके पास बहुत सारे सिस्टम है, भुवन सिस्टम है. जियोस्पेशियल में क्या है, यू नो दैट साइंस एंड टेक में अगर आपने पढ़ा होगा या न्यूज पेपर कवर कर रहे हैं, इंडिया इज अ भुवन सिस्टम, मोस्डेक है. ओके, सो इन चीजों का यूज क्या है कि इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चरल रिसर्च, दिस विल यूज दीज सिस्टम्स एंड मोर ऑफ सैटेलाइट्स इन ऑर्डर टू क्रिएट डेटा अबाउट द एग्रीकल्चर. वो क्या है, डेटा कलेक्ट करने वाले हैं. एंड व्हाई दे आर कलेक्टिंग डेटा, ऑल टाइप ऑफ डेटा बेस्ड ऑन सैटेलाइट, सो दैट डिसीजंस कैन बी टेकन ऑन टाइम फॉर द फार्मर्स. ओके, सो दे कैन help with the decision making, faster decision making based on the real time data, based on real time data. okay, because agriculture most part of the country is still dependent on what, the rains. barish pe ekdam hi rehta hai, theek hai, we are rain fed country. irrigation though we are amongst the highest in the world, but if you look at the dry land areas of the country, agar hum apne dry land areas ko dekhte hain to bahut bada hissa aaj bhi rain fed hai. okay, so this program especially, the system that the government is developing, it will help in the real time decision making. theek hai, agriculture sector mein jitne bhi stakeholders hain unko ye data diya jayega taki hamare decisions for the farmers can be faster, can be quick enough. okay, ha, the database related to this agreement has not been signed for this thing, Manglis develop nahi karenge, it is already developed. theek hai, related database usse collect karenge. these are like what, satellites. okay, now something डिफरेंट. अब एग्रीकल्चर कृषि पे ही हमने बात की है, तो देयर इज वन मोर आइटम, कस्तूरी कॉटन विच इज इन न्यूज, विल टॉक अबाउट दैट. ओके, कस्तूरी कॉटन. ओके, सो नाउ द गवर्नमेंट हैज साइंड एन मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, टू ट्रैक द कस्तूरी कॉटन. दे आर गोइंग टू प्रमोट, इसे प्रमोट करने वाले हैं. ओके,
तो ये प्रमोट करने वाले हैं, क्यों ऐसा करने वाले हैं? व्हाई डू वी वांट टू प्रमोट दिस थिंग? व्हाट इज द पर्पस ऑफ प्रमोटिंग द कस्तूरी कॉटन? ओके, बिकॉज इट इज वन ऑफ द कॉटन दैट इज फाउंड इन इंडिया. आपको ये पता होगा कि ऑलमोस्ट ऑल वेराइटीज ऑफ द वर्ल्ड ऑफ कॉटन आर फाउंड इन इंडिया. ऑलमोस्ट ऑल वेराइटीज ऑफ कमर्शियल कॉटन, वेराइटीज ऑफ कमर्शियल कॉटन इज ग्रोन इन इंडिया. ठीक है, सबसे ज्यादा वेराइटीज प्लस ऑल द हाई यील्डिंग वेराइटीज HYBs ऑल्सो ग्रोन इन इंडिया. ठीक है, इंडिया इज द ओनली कंट्री विच हैज मोस्ट वेराइटीज ऑफ द हाई यील्डिंग वेराइटीज ऑफ कॉटन प्लस कमर्शियल वेराइटीज ऑफ कॉटन विच आर इन हाई डिमांड इन द वर्ल्ड. जितने भी हैं वो इंडिया में सबसे ज्यादा होते हैं. दिस इज ए जनरल इंफॉर्मेशन दैट यू नीड टू नो. बट वाई वी आर प्रमोटिंग कस्तूरी कॉटन, दैट टू स्पेसिफिकेशंस को हम हाईलाइट कर रहे हैं. वी आर ट्राइंग टू हाईलाइट द स्पेसिफिकेशंस ऑफ द कस्तूरी कॉटन बिकॉज इट हैज सर्टेन एडवांटेजेस ओवर अदर टाइप्स ऑफ कॉटन. बहुत सारे ऐसे कॉटन वेराइटीज हैं, दे हैव MOU प्रोड्यूस. बेटा ये डायरेक्टली कोई यूज नहीं करता है, दे आस्क द इसरो टू गिव द डेटा. एक एक सैटेलाइट मिनिस्ट्री ले लेगी, एक सैटेलाइट आईकार ले लेगा, ऐसा नहीं होता है. ठीक है, दे टेक द सर्विसेज. अब सैटेलाइट अपना पर्सनल थोड़ी है किसी के पास. ओके, दे टेक द सर्विसेज. ओके, सो स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो दीज आर वेरी वाइट. ठीक है, इनका जो व्हाइटनेस है वो बहुत ज्यादा होता है. द ब्राइटनेस इज ऑल्सो मच बेटर देन मेनी ऑफ द वेराइटीज. ठीक है, ये काफी ब्राइट होते हैं, चमकते हुए दिख रहे हैं ऐसा लगता है. ओके, दे आर ऑल्सो वेरी सॉफ्ट. कॉटन इज लाइक, सबसे अच्छी कॉटन वेराइटी किसको आप मानते हैं? जो जितना सॉफ्ट होगा वो उतना अच्छा होगा. सो इट इज सॉफ्ट. नाउ अदर थिंग इज लाइक इट हैज गुड लस्टर प्लस इट इज स्पेसिफिकली इंडियन. ये वेराइटी क्या है, बहुत जगह होती ही नहीं है. ओके, सो वी वॉन्ट टू प्रमोट दिस वेराइटी दैट इज कस्तूरी कॉटन. इसको इसलिए हम क्या है कि बढ़ावा देना चाहते हैं. सो द कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड, कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड. ओके, यू नो दैट यूपीएससी कई बार क्या है, यही चीजें पूछती है कि किसके किसके बीच में हुआ, विच इज द एजेंसी विच इज रेस्पॉन्सिबल. सो दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस यूपीएससी यूजुअली आस्क्स. ठीक है, तो इसमें क्या है कि द कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड प्लस टेक्स प्रोसेल. ओके, दीज बोथ आर इन टू द एग्रीमेंट टू प्रमोट दिस थिंग. इन दोनों ने एग्रीमेंट किया द कॉटन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल. द कॉटन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, टेक्स प्रोसेल यही है. सो यू हैव टू रिमेंबर दीज टू नेम्स. एग्रीमेंट इनके बीच में है, दो फेलिसिटेटेड बाय द गवर्नमेंट. ओके, so these two are involved and these are the public sector units which have made an agreement to promote this thing. theek hai, to public sector undertakings hai jo isko promote karne wali hai. so ministry ki taraf se kya hai, is cheez ko pura manage karne ke liye tax pro sale is independent. okay, so you have to see this thing as well. theek hai, and some more information will be of course there in the PDF that I'll be providing you after the lectures. to usme kuch aur information hai, like end to end blockchain information system wo develop karenge so that we can track ki kisne banaya, kisne becha aur quality product pahuncha ya nahi. so that kind of thing of course will be there. वृंदा बेटा डायरेक्टली इट इज नॉट अवेलेबल. वेरी गुड इवनिंग आसू.
data is not available to people directly. The stakeholders, the decision makers will get the data and वो process करके फिर हमें बताएंगे. अभी satellite ने ये बताया है, ऐसा directly बताएंगे तो हमारे किस काम का है. What we need to do, okay? You have to understand that we also have to know कि जो information है उसको कैसे use करेंगे. तो वो उस तरह से है, ठीक है. Direct आपको satellite data नहीं मिलेगा, okay? तो अभी सैटेलाइट के बारे में बात कर ही रहे थे, तो लेट अस टॉक अबाउट सम ऑफ द थिंग्स रिलेटेड टू स्पेस ओनली, ठीक है. एस्ट्रोनॉमी में क्या है कि मोर रिसेंटली यू हैव लाइक द वर्ल्ड एक्सपीरियंस्ड जेमिनिड्स, ओके, मेट्योर सार, ओके. मैनी ए टाइम्स क्या है कि मेट्योर ऐसे जाता है, चमकता हुआ तारा, टूटता हुआ तारा, विश मांगेंगे तो पूरी हो जाएगी, और अचानक तारा गायब हो गया और विश नहीं मांग पाए तो लगता है कि हमें कुछ मिस हो गया है. सो नाउ देयर इज जेमिनिड मेट्योर सावर, ओके, द जेमिनिड मेट्योर सावर. और यहां जो पहुंच जाता है इसको देखने, उसका मौका मिस नहीं होता, ओके, बिकॉज 2 to 3 मेट्योर्स पर मिनट दिखाई दे रहे थे. 2-3 मेट्योर्स पर मिनट, ओके. तो एक मिस हो गया तो दूसरे वाले से विश मांग लेंगे, दैट वॉज पॉसिबल, ओके. सो दिस इज जेमिनिड मेट्योर सावर, बट ये विश की वजह से ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है. व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज इट इज अमंगस्ट द फ्यू मेट्योर सावर्स विच आर नॉट एसोसिएटेड विथ द कॉमेट्स, ओके. इट इज not associated with comet. Usually क्या होता है कि हमें comets जो होते हैं, okay, these are heavenly bodies, this is sun, and comets are like, वो जब भी सूरज के पास आते हैं तो they have a hairy tail, okay, whenever they come closer to the sun, when they are far they are like एनी अदर प्लेनेट और रॉक और एनीथिंग यू कैन थिंक ऑफ. बट जैसे ही ये नजदीक आते हैं तो क्या होता है, कभी कभी ये ब्रेक हो जाता है, एंड वेन इट ब्रेक्स तो ये टेल क्या है, हो सकता है यहां आ जाए. अब अर्थ ऑर्बिट करते करते यहां आया, देन वी एक्सपीरियंस द मेट्योर सावर, ओके. बट इन दिस केस जेमिनिड्स मेट्योर सावर इज नॉट एसोसिएटेड विथ कॉमेट्स, ठीक है. ये कॉमेट से एसोसिएटेड नहीं है, ये वाला फेनोमेना नहीं हो रहा है. फिर हो क्या रहा है, इनिशियली when the साइंस was नॉट डेवलप्ड पीपल used टू थिंक कि ये किसी इससे आ रहा है, कॉन्स्टिलेशन से आ रहा है, विच वॉज कॉल्ड एज जेमिनी कॉन्स्टिलेशन, ओके. इट अपियर्स दैट दिस सावर और द मेट्योर सावर, शूटिंग स्टार्स जिसे आप कहते हैं, इज कमिंग आउट ऑफ जेमिनी कॉन्स्टिलेशन, ओके. बट वी नो दैट अब कॉन्स्टिलेशन इज मेड अप ऑफ स्टार्स, ए ग्रुप ऑफ स्टार्स. स्टार को इतना नजदीक ही नहीं है कि वहां से कुछ हिस्सा टूट के आपको क्या है, बहुत सारा शूटिंग स्टार्स दिखाई देने लगे, ओके. दिस इज नॉट हैपनिंग. सो दिस इज ओनली फेल्ट वेन इनिशियल ऑब्जर्वेशन वॉज देयर, वेन द साइंस वॉज नॉट मच डेवलप्ड, इट अपियर दैट ये सीधे यहीं से आ रहा है. बट इन रियलिटी देयर इज वन एस्टेरॉयड, ओके, विच इज 3200 पाइथॉन, ओके. दिस इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द जेमिनिड मेट्योर सावर, ओके. इसके साथ क्या होता है, व्हेन इट इज दिस एस्टेरॉयड, एस्टेरॉयड आपको पता है मार्स और जुपिटर के बीच में है, तो वेन एवर दिस एस्टेरॉयड इज रिवॉल्विंग, मोस्ट ऑफ द मेटेरॉइड्स मार्स और जुपिटर के बीच हैं, ठीक है. वेन एवर दिस इज सराउंडिंग और रिवॉल्विंग अराउंड सन, जब ये नजदीक आता है तो सम ऑफ द टाइम्स द हीट, ओके, मेल्ट्स इट्स आउटर एरिया. इसका आउटर एरिया क्या है, इट मेल्ट्स, एंड वेन द आउटर एरिया मेल्ट, सम ऑफ द पार्ट इज लेफ्ट बिहाइंड इन द ऑर्बिट, एंड वेन अर्थ इज पासिंग नियर बाय दिस ऑर्बिट, ठीक है, ये आते आते क्या है, अर्थ के एटमॉस्फेयर को टच कर जाते हैं. एंड व्हेनेवर दिस इज हैपनिंग,
whenever this is happening, you have geminate meteor showers around 2-3 meteors per minute or 100 to 150 meteors per minute. कई जगह ये भी आपको लिखा हुआ मिलेगा. Okay? So do not get confused. 100 to 150 कई जगह लिखा होगा per hour. And some of the places 2-3 meteors per minute. तो अब 150 से 180 क्यों नहीं है, इसमें confused नहीं होंगे. Okay? You just have to make sure that you are focusing on the thing that बहुत सारी wishes मांग सकते हैं. Okay? So just remember कि बहुत सारे meteors और shooting stars यहां पे दिखाई देते हैं. And it is unique. Why? Because it is not part of the comet. Any major shower which is not part of the comet. So world में हमने दो ही ऐसे observe किए हैं. ठीक है, सबसे vivid ये है geminates. The other one is quadrantids. ठीक है, quadrantids. This is different, but ये इतना vivid नहीं है. Gemini जितना क्या है कि इतने सारे एक साथ दिखाई दे रहे हैं, वैसा नहीं होता है. Okay? So you have to remember both the names. It is also not associated with comet. Okay? Neither the Gemini nor quadrantids, both are not associated with the meteor star. Okay? So I hope everybody is clear with this. And this is something which revolves around Earth, or sorry, Sun around 1.5 years. अब स्पेस की ही बात कर रहे हैं तो देर इज वन मोर न्यूज विच मे बी आई थिंक दैट विल बी कवर्ड इन साइंस एंड टेक एज वेल, बट उसको मैं टच करूंगा. ओके, ओरियन आर्टेमिस 1. ओके, ये साइंस एंड टेक में भी हो सकता है कवर हो रहा हो. अगर हो चुका है तो मुझे बताएंगे, आई विल नॉट टच दिस सो दैट विल सेव टाइम एंड विल लुक एट समथिंग एल्स. ओरियन आर्टेमिस 1, हाउ मेनी ऑफ यू are aware about this thing? Okay, Artemis को अगर आप जानते हैं, this is the mission. Okay, Artemis mission की अगर हम बात करें, it is to ensure that humans reach moon. ठीक है, ये moon पे भेजने के लिए. And Artemis 1 was the first of its kind. Okay, ये बहुत सारे missions हम try कर रहे हैं जिसको भेज के हम क्या करने वाले हैं, ह्यूमंस को मून पे ले जाने की कोशिश. ओके, इट इज रिलेटेड टू दैट. ओके, इट वॉज कवर्ड. प्रोत्यूस टेल्स मी दैट इट वॉज कवर्ड. स्टिल आई टेक 2 मिनट्स टू स्पीक अबाउट दिस थिंग सो दैट लाइक सूरज इज अटेंडिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, तो उनको थोड़ा पता चले. ठीक है, तो उनके लिए मैं बताता हूं जिन्होंने, दिस इज अनमैंड, बट अभी कैसा है ये अनमैंड लूनर मिशन है. ठीक है, एट दिस पॉइंट इन टाइम एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं कि कैसे भेजा जाएगा. सो इट इज अनमैंड. ओके, एंड इट वॉज सपोज टू एक्सप्लोर ए लॉट ऑफ थिंग्स रिलेटेड टू द स्पेस एज वेल. अब इसमें क्या है कि एक ओरियन नाम का स्पेस क्राफ्ट एसोसिएटेड था. ओरियन इज बेसिकली ए स्पेस क्राफ्ट. ओके, and it was supposed to float in the space and to experience ki what exactly will happen to the men when they are in space. theek hai, human beings jab space mein jayenge to un pe kya effect hone wala hai, ye discover karne ke liye ek spacecraft bheja gaya. theek hai, orion mein kya tha, orion mein there were many queens. okay, isme many queens ko bheja gaya, humans ko nahi bheja gaya. but what kind of many queens are there here? They are made up of the material which ensures that they can have recorded the responses that humans feel. तो इनको ऐसा material बनाया गया जैसा sensation हमारी skin में feel होता है, तो वो हमारे blood pressure में changes आए तो वो भी record हो जाए. So all these things were there. अब इसका सबसे बड़ा challenge क्या था, when you are sending somebody to moon, you'll expect them to come back. या जाओ ऐसे ही मून पे रहो, हाय टाटा बाय बाय रोज करेंगे, ऐसा तो कर नहीं सकते हैं. ओके, सो द पर्पज ऑफ दिस स्पेस क्राफ्ट वॉज टू इंश्योर दैट इट लैंड ऑन द सर्फेस स्मूथली. ओके, तो बाकी चीजें तो ये कर ही रहा है, इट हैज टू टेस्ट एवरीथिंग, बट इस पे एक टेक्नोलॉजी का यूज किया गया था, स्किप एंट्री. ओके, वेन एवर इट विल एंटर री एंटर अर्थ. ठीक है, मून की तरफ आप स्पेस में जा रहे हैं, जब आप री एंटर करेंगे
तो द टेक्निक वॉज स्किप एंट्री. सुनने में तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है. ओके, वेन यू हियर ऑफ दिस स्किप एंट्री यू थिंक दैट दिस इज समथिंग दैट इज डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड. ओके, इसमें ऐसा कुछ है. ओके, अनुराग सर हैज कवर्ड. ओके, ग्रेट ग्रेट. बट आई विल टॉक अबाउट स्किप एंट्री. दिस इज समथिंग लाइक बचपन में पत्थर मार के देखा है पानी में. हैव यू ट्राइड दैट थिंग? तो स्किप एंट्री वही है. ओके, फाइनल डिसेंट कैसा होगा? स्प्लैश डाउन. व्हेन यू आर स्प्लैशिंग ओवर द वॉटर, पैसिफिक ओशियन में उतारा गया. तो इफ यू हैव थ्रोन सम स्टोन ओवर वॉटर, पानी पे कैसे फेंकते हैं? वो क्या है, ऐसे टकराता है फिर उछल के ऐसा आगे बढ़ता जाता है. सो सच काइंड एंट्री इज स्किप एंट्री. ठीक है, स्किप क्यों कहते हैं फिर इसको? नीचे आने के बाद ये बिहेवियर है. ऊपर क्या करता है? इट फर्स्ट लीव्स द एटमॉस्फेयर एंड देन री एंटर्स. ठीक है, एंड व्हेन इट हिट्स द ओशन देन इट मिमिक्स द वे दिस स्टोन डज व्हेन इट इज थ्रोन ओवर द वॉटर. ठीक है, टकराते हुए इंपैक्ट को और लेस करते हुए स्पीड कब करना. ओके, नाउ विल टॉक अबाउट सम ऑफ द न्यूज आइटम्स विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू एनवायरमेंट. ठीक है, द इनडेंजर्ड स्पीसीज, सम ऑफ देम ऑलवेज इन न्यूज. तो बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे बट नाम याद रखेंगे कुछ का. ओके, सो इफ अनुराग सर हैड कवर्ड दैट इज फाइन. आई जस्ट did it for the people who are watching this thing for the first time, current affairs. Okay, now Lisu Ren Bebler is in news. Lisu Ren Bebler, ab ye ek chidiya hai. Okay, and this is name kis pe rakha gaya hai, this is going to be a question in exam. Okay, maybe they'll not directly ask about the Ren Bebler jo ek chidiya hai. Okay, people were searching for one other bird, grey-bellied wren babbler. Grey-bellied wren babbler. This is not in India. ये याद रखेंगे, ये आपको options में दे देंगे exam में. This is not in India. Mostly in Myanmar, Thailand. बट इंडिया में नहीं है, ये याद रखेंगे, हमारे नाइबर्स के पास है. So we wanted to discover this one. बिकॉज इन 1998 एक हमें मिला था. ओके, तो मे बी वो पड़ोस से आया होगा. बट वाइल सर्चिंग फॉर दिस थिंग वी फाउंड अनदर बैबलर विच इज डिफरेंट. ग्रे बैलिड मतलब उसका पेट का जो एरिया है वो ग्रे कलर का है. नाउ दिस लीसू वेरन बैबलर इट इज व्हाइट बैलिड. ठीक है, व्हाइट बैलिड है ये, इसका बेली व्हाइट बेली है. ओके, एंड इट इज फाउंड इन एन एरिया विच इज Inhabited by the Lisu tribe. Okay, Lisu tribe जो है तो यही पूछेगा एग्जाम में कि which is the area where Lisu tribe lives. Okay, so you have to remember that the Lisu is in Arunachal Pradesh. It is a type of Arunachal Pradesh. Arunachal में अभी तवांग भी न्यूज में चल रहा है. Arunachal Pradesh is also in news because they have found a babbler. अब सिर्फ लीसु रेन बैबलर ही इंडिया में है? नहीं, ये भी नहीं है. देर इज वन मोर बैबलर, दैट इज नागा रेन बैबलर. अच्छा, अब इसको नाम को देख के आप जान सकते हैं कि नागा ट्राइब कहां पे है. नागा ट्राइब यू कैन आइडेंटिफाई कि मोस्टली इन नागालैंड, सम पार्ट्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश, सम पार्ट्स दे आर ऑल्सो स्प्रेड टू सम अदर नाइबरिंग स्टेट्स. बट लीसु इज अ ट्राइब, इट इज नेम्ड आफ्टर ट्राइब ऑफ अरुणाचल प्रदेश. इसको याद रखेंगे. ठीक है, एंड दिस इज इंपॉर्टेंट. नाउ वन मोर थिंग, अभी हम क्या है कि बर्ड्स की ही बात करें तो मोर रिसेंटली यू नो दैट इंडिया हैज G20 प्रेसिडेंसी. ओके, इंडिया गॉट इंडियाज G20 प्रेसिडेंसी एंड वी वेयर सपोज्ड टू Give a logo, unveil a logo for that. हमें एक logo देना था. तो यहां पर जो logo चुना गया है that is hornbill. ठीक है, और यह कहां पर किया गया? Hornbill festival कहां होता है? The hornbill festival. It is in Nagaland. Okay, so logo unveil किया गया
हॉर्नबिल फेस्टिवल ऑफ नागालैंड, जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स भी कहा जाता है. अदर नेम फॉर दिस फेस्टिवल इज फेस्टिवल्स ऑफ फेस्टिवल्स. सो इन दिस फेस्टिवल इंडिया डिक्लेयर्ड दैट आर लोगो विल बी द हॉर्नबिल, ठीक है, ग्रेट हॉर्नबिल, ग्रेट हॉर्नबिल, ये हमारा लोगो होगा. बट नागालैंड में ग्रेट हॉर्नबिल फेस्टिवल हो रहा है, बट इट इज नॉट द स्टेट बर्ड ऑफ नागालैंड. ओके, नॉट स्टेट बर्ड ऑफ नागालैंड. यू विल फाइंड ए ऑप्शन लाइक दिस इज ए स्टेट बर्ड ऑफ नागालैंड, हॉर्नबिल फेस्टिवल होता है, सब ये सोचेंगे. नहीं, दिस इज द स्टेट बर्ड ऑफ टू स्टेट्स, स्टेट बर्ड ऑफ अरुणाचल प्रदेश एंड केरला. दिस इज ए स्टेट बर्ड ऑफ अरुणाचल प्रदेश एंड केरला. वेरी ब्यूटिफुल बर्ड, यू नीड टू सी इट्स पिक. ठीक है, जरूर देखिएगा, बहुत ही खूबसूरत बर्ड है, कुछ लोगों ने देखा भी होगा. ओके, सो इट हैज अ वेरी बिग हॉर्न. इसका जो हॉर्न है वो काफी बड़ा होता है इसकी बॉडी के साइज के हिसाब से. ओके, दिस इज येल्लो एंड द इसके सर पे भी ऐसा ऐसा क्राउन टाइप का होता है. ठीक है, तो मेक श्योर दैट यू सी दिस थिंग. एंड नाउ अरुणाचल प्रदेश एंड केरला, तो ये कहां कहां मिलता होगा. ठीक है, अब हिमालयन बेल्ट में मिल रहा है, नॉर्थ ईस्ट में मिल रहा है, केरला में मिल रहा है, तो वी कैन से दैट वेस्टर्न घाट्स में भी मिलता होगा. सो इट इज नॉट लिमिटेड टू स्मॉल एरिया. ठीक है, काफी जगह मिल रहा है, क्योंकि फेस्टिवल एक स्टेट में हो रहा है, स्टेट बर्ड अलग अलग स्टेट्स का है. सो मेक श्योर दैट यू आर ऑल्सो गोइंग थ्रू दिस थिंग. एंड इट इज नॉट लाइक इनडेंजर्ड, ओके, इट इज वल्नरेबल, पीपल डोंट किल इट यूजली, क्योंकि हर जगह इसका वैल्यू क्या है, इट इज रेवर्ड. मेनी ऑफ द ट्राइब्स थिंक दैट इट इज इनकार्नेशन ऑफ द गॉड, मैसेंजर ऑफ गॉड, तो इसका स्टेटस वल्नरेबल है. ओके, इनडेंजर्ड, क्रिटिकली इनडेंजर्ड में नहीं है, वल्नरेबल है. बट इफ वल्नरेबल वल्नरेबल इट मीन्स दैट इट कैन लूज इट्स दिस थिंग, नंबर्स कभी भी कम हो सकते हैं. ओके, सो मेक श्योर दैट यू आर लुकिंग एट दिस वन एज वेल. नाउ IUCN रेड लिस्ट जारी हुई है, ठीक है, द IUCN रेड लिस्ट दिया गया है, उसमें 29 नए थ्रेटेंड स्पीसीज को इंक्लूड किया है. बट थ्रेटेंड में बहुत सारे हैं, वल्नरेबल, नियर थ्रेटेंड, थ्रेटेंड एक्सटिंक्ट, लाइक दैट. Some of them are important, okay, which were more focused by the government. So we'll be talking about them, okay. The first one is white-cheeked dancing frog. ठीक है, इसको भी खोज के देखेंगे. White-cheeked dancing frog. Okay. And this is something that when we say that something, some of the biodiversity can get lost and will never find it again. क्योंकि कुछ ऐसे जानवर हैं जो बहुत ही specific area में मिलते हैं. Okay? So if we talk about this one, it is only found in Karnataka. और Karnataka में भी only around 167 square kilometer area. सिर्फ छोटे से area में यह मिलता है. ओके, एंड दिस इज इनडेंजर्ड. ओके, IUCN स्टेटस क्या है इसका, इनडेंजर्ड है. अब डांसिंग फ्रॉग है, डांसिंग फ्रॉग क्यों कहते हैं, बिकॉज इट्स लुक्स लाइक इट इज मिमिकिंग अ डांस. ठीक है, आप अगर वीडियो देखेंगे तो आप देखेंगे पैरों को एक तरफ करके थोड़ा अलग से करते हैं, गर्दन उठाते हैं, इट लुक्स लाइक दे आर डांसिंग. ओके, तो वो मिमिक कैसे करते हैं, यू कैन सी. ओके, जस्ट नीड टू सी दिस व्हाइट चिक्ड डांसिंग फ्रॉग, एंड इट इज एंडेमिक टू वेस्टर्न घाट्स. सिर्फ इतने ही एरिया में है, तो सिंपली एंडेमिक टू वेस्टर्न घाट्स, और कहीं नहीं मिलता है, एंड वी कैन लूज दिस थिंग प्रीटी सून. Okay, because they are very threatened, and they are mostly threatened by the habitat loss plus pollution. Habitat loss, pollution,
and 30% of its population is not even in the protected area. 30% population, इसी में से 167 किलोमीटर में से 30% population in non-protected area. So अब threatened से आगे भी बढ़ सकते हैं ये. So it is important that you go through this thing, see its pick. Now अब दूसरा एक चीज which is very unique to India, ठीक है, ये भी कैसा इंडिया में ही मिलता है, बहुत छोटी सी जगह में मिलता है. Now there is a variety of shark, okay? Andaman smooth hound. This is a very small shark. ठीक है, छोटा सा shark है ये. Which is only found in Andamans. ठीक है, सो अंडमान स्मूथ हाउंड नाम से आप जान सकते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये है क्या. ठीक है, सो अंडमान स्मूथ हाउंड इज अ शार्क, इसका मतलब क्या है, फिश है ये. ठीक है, इट इज नॉट ए मैमल, इट इज अ फिश. ओके, एंड इट इज ओनली फाउंड इन द अंडमान सी एंड एंडेमिक टू इंडिया, और कहीं नहीं मिलता है. ओनली फाउंड इन अंडमान सी. So basically endemic to India. Okay, this is also important. And IUCN status is vulnerable. इसका IUCN status जो है vulnerable है. Okay, though it is vulnerable, but ये नाम confusing है, इसलिए UPSC कई बार करती है कि let us check if somebody can detect what exactly it is. Okay, so you have to make sure that you are going through this thing. And it is vulnerable. Now, आजकल आपने भी देखा होगा जंगली लहसुन बिक रहा है. ठीक है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जंगली लहसुन है. ओके, गार्लिक. ओके, लोकल वेराइटी ऑफ गार्लिक वन कैन परचेज. सो दिस इज येल्लो हिमालयन फ्री टिलरी प्लांट. येल्लो हिमालयन फ्री टिलरी प्लांट. ओके, इसे लोकली क्या है, जंगली लहसुन के नाम से बेच दे रहे हैं लोग. ओके, दिस इज ऑल्सो इन IUCN में, इसे भी वल्नरेबल डिक्लेयर किया गया है. एंड वी आर लूजिंग दिस थिंग फास्ट. ठीक है, हिमालय में मिलता है, बट वी आर लूजिंग दिस थिंग एज वेल. ओके, तो इसको भी आपको देखना है. बट इट इज नॉट समथिंग, अभी सब इंडिया में ही मिल रहा है, तो ये भी इंडिया में ही मिल रहा है ऐसा नहीं है. इट इज फाउंड इन इंडिया, म्यांमार, नेपाल, हर जगह मिल रहा है. दिस इज एंडेमिक टू इंडिया बट दिस इज नॉट. ठीक है, ये नेपाल में भी है, म्यांमार में भी है, भूटान में भी है. सो होल एंड सोल हिमालय जहां जाए वहां वहां मिलता है. ठीक है, सो चाइना में भी है. ओके, सो यू नीड टू मेक श्योर दैट यू आर लुकिंग एट दिस थिंग एज वेल. सो दीज आर द थिंग्स विच आई वॉन्टेड टू डिस्कस टूडे. कुछ और भी न्यूज में रहे हैं. इफ यू टॉक अबाउट सम मोर एनिमल्स देन पिलर कोरल एंड एबलॉन सेल्फिश, ये भी न्यूज में रहे हैं. सो जस्ट गिव मी 5 मिनट्स, आई टॉक अबाउट दीज एज वेल. ठीक है, लेट अस टॉक अबाउट एबलॉन सेल्फिश. ओके, सो एबलॉन सेल्फिश इज द वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव सी फूड. ये क्या है, वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव सी फूड. अब मोस्ट एक्सपेंसिव है तो आपको खुद ही पता है कि बहुत सारा एक्सप्लॉयटेशन है. ठीक है, पीपल आर एक्सप्लॉयटिंग दिस थिंग. So it is threatened with extinction. Okay, this is almost going to get extinct.
So it is in news. Now, IUCN has recently said that 44% of its varieties are on the brink of extinction. ठीक है, 44% of its varieties are on the brink of extinction and major reason is the marine heat waves. सबसे बड़ा कारण क्या है? Marine heat wave है. The marine heat wave. It is not killing them directly. It is making them diseased. ठीक है, इससे ये बीमार पड़ जाते हैं and slowly they die. So 44% of them can get wiped out. बाकी क्या है? पोचिंग, अनसस्टेनेबल एक्सट्रैक्शन होगा ही. क्यों होगा? इट इज एक्सपेंसिव. सो ऑल अदर रीजंस ट्रू हो जाएगा अपने आप. अगर ये महंगा है तो लोग चाहते हैं इसको खरीदना. ओके, एवरीबडी वॉन्ट्स टू हैव दिस थिंग. सो दिस इज समथिंग दैट यू नीड टू कवर एंड मेक श्योर दैट. अब 44% का मतलब क्या है? वन मोर थिंग दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. इफ द IUCN लिस्ट, ठीक है, रेड डेटा बुक में अगर हम कहते हैं, यू ऑलवेज रीड दैट इन रेड डेटा बुक IUCN ने जो दिया है इसमें थ्रेट हम बताते हैं. थ्रेट का नेचर कैसा है? अगर हमने क्रिटिकली इंडेंजर्ड कहा, लेट से दैट समबडी इज टेलिंग दैट समथिंग, सम एनिमल इज क्रिटिकली इंडेंजर्ड, डज इट मीन दैट इट विल बी क्रिटिकली एंडेंजर्ड एवरीवेयर? आपको ऐसा लगता है? डुगोंग एक हमने एक पहले डिस्कस किया था, इफ यू रिमेंबर. ओके, डुगोंग, दिस इज वल्नरेबल मोस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. सो आई एम टेलिंग यू दिस थिंग. IUCN का नेचर आपको समझ में आना चाहिए रेड डेटा बुक में. ठीक है, इफ यू टॉक अबाउट डुगोंग, इट इज कंसिडर्ड एज वल्नरेबल इन मोस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, बट दे आर फ्यू प्लेसेस वेयर इट इज क्रिटिकली इंडेंजर्ड और इंडेंजर्ड. तो इसका मतलब है कि जो भी स्टेटस आप देखते हैं रेड डेटा बुक में, इट इज नॉट ऑलवेज यूनिवर्सल. नो यूनिवर्सल थ्रेट. ओके, दिस इज एन इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जिसमें बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं. मोस्ट ऑफ द पीपल थिंक दैट इंडेंजर्ड है तो दुनिया में हर जगह ही है. नॉट यूनिवर्सल थ्रेट. ओके, लाइक डुगोंग इज वल्नरेबल इन मोस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, बट इफ यू टॉक अबाउट ईस्ट अफ्रीका, दिस इज ईस्ट अफ्रीका, दे आर क्रिटिकली इंडेंजर्ड, यानी वहां से खत्म हो जाएंगे, ऐसी हालत है. So you have to understand that same animal can have different status in different parts of the world. Okay? तो इसका status क्या है? अलग भी हो सकता है अलग अलग जगहों पे. Okay? This is something that do remember, because you can find a statement in prelims which will say that in red data book if an animal is declared as vulnerable, it means that it is vulnerable throughout the world. It ain't is. Okay, some of the times you have this status pertaining to some of the specific areas only. Okay, so everybody is clear with this. Okay, now pillar corals. ठीक है, यही एक बच गया. Pillar corals. Have you heard of this? ये क्यों news में है? Because 80% of them are either threatened or gone. ठीक है, 80% पॉपुलेशन खत्म हो चुकी है. 80% ऑफ पॉपुलेशन रिड्यूस्ड. सिंस 1990. ओके, इट मींस दैट यू हैव वन मोर वैरायटी विच कैन गो एक्सटिंक्ट सून. ये बहुत ही जल्दी जाने वाला है. तो 80% गया तो आप समझ सकते हैं दिस इज critically endangered worldwide. These are universal in nature. 80% खत्म हो गया तो ये critically endangered ही है. कहीं भी होगा हम उसे एक ही status देंगे. Most of them are gone. Okay?
एंड दीज आर फाउंड इन द कैरेबियन आइलैंड्स, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, कैरेबियन, जहां से वेस्ट इंडीज के प्लेयर आते हैं हमारे आईपीएल खेलने. सो दीज आर फाउंड इन द कैरेबियंस. 80% ऑफ दम आर गॉन. सो यू नीड टू नो अबाउट सम ऑफ दीज एनिमल्स. ऐसे एनिमल्स क्या है, यूनिवर्सल नेचर है, बट लाइक डुगोंग दे आर लाइक दे आर नॉट यूनिवर्सल. सम ऑफ द प्लेसेस दे आर थ्रेटेंड, सम ऑफ द प्लेसेस नियर थ्रेटेंड, सम ऑफ द प्लेसेस वल्नरेबल, एंड सम ऑफ द प्लेसेस क्रिटिकली इंडेंजर्ड एज वेल. ओके, सो मेक श्योर दैट यू रिमेंबर दिस पॉइंट दैट आई हैव टॉक्ड अबाउट. ओके, और रेस्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन ऑफकोर्स दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट आई विल शेयर इन द पीडीएफ. नो, दिस बिल हैज नॉट बीन पास्ड. वाइल्ड लाइफ अमेंडमेंट बिल आया है, एक्ट नहीं है. वो एक्ट नहीं है तो नहीं पढ़ेंगे अभी, जब एक्ट बन जाएगा तब. बिल क्या है, बिल के बारे में मेंस में आता है तो उसके बारे में थोड़ी जानकारी रखेंगे. अगर वो पास हो जाता है तो मेंस में क्वेश्चन देख सकते हैं. ओके, इट इज अ बिल. अभी बहुत सारा कंट्रोवर्सी होगा, बहुत सारी चीजें पॉजिटिव होंगी, निगेटिव होंगी. यू जस्ट हैव टू मेक श्योर, विल बी डिस्कसिंग दैट वेन इट विल बी इंपॉर्टेंट. वेन सम ऑफ द मोर डिस्कशन आर कमिंग विल डेफिनेटली टॉक अबाउट दैट एज वेल. ठीक है, तो वाइल्ड लाइफ अमेंडमेंट बिल के बारे में भी हम बात करेंगे. यू जस्ट हैव टू मेक श्योर दैट यू रीड अबाउट द प्रोविजंस दैट आर ओल्ड. ओल्ड प्रोविजंस पे क्वेश्चन आएंगे, प्रपोज्ड प्रोविजंस पे क्वेश्चन नहीं आते हैं. ठीक है, सर्टेन चेंजेस आर देयर, ऐसा करेंगे वैसे वाले पे क्वेश्चन नहीं आएगा. इफ इट बिकम्स एन एक्ट डेफिनेटली यू कैन फाइंड अ क्वेश्चन. ओके, ठीक है प्रोत्यूस, आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन. सो नेक्स्ट मंडे विल टॉक अबाउट लॉट मोर थिंग्स, whatever will be in news. At this point in time, I wanted to discuss this much only. Okay, make sure that you are going through these things. Try to see the pictures of the things which are in news. ठीक है, डुगोंग को खोज के देख लेंगे, थोड़ा सा पिलर कोरर देख लेंगे. Do not try to read everything about them. That is always a bad approach. But at least have a look at the pictures so that whenever you read this thing again, whenever you revise this thing again, it will click to your mind कि ऐसा ऐसा था. ठीक है, समथिंग विल क्लिक टू योर माइंड. मंगलेश, लास्ट क्लास का पीडीएफ मैंने दिया था ना, दैट इज करंट अफेयर्स फॉर फॉर यूपीएससी. यू आर टॉकिंग अबाउट ज्योग्राफी ना, ज्योग्राफी आई हैड शेयर्ड. रेस्ट बाकी क्लासेस का बेटा आई हैव नो कंट्रोल, बट आई विल रिक्वेस्ट देम टू शेयर. ओके, yeah, Vrinda beta, make sure that you are going through these things. Manglis, if you did not get the PDF of some other subject, definitely I'll help you with that. But current affairs for UPSC on Telegram, you can find all. Agar aap kisi aur subject ki baat kar rahe hain, to you'll have to ask respective teachers only. Okay? You'll have to ask them to say. Okay? So we'll stop here only. ज्योग्राफी लास्ट क्लास का नहीं है क्या, उसमें तो लाइट चली गई होगी, कुछ हुआ होगा. अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो मिला होता. द पीडीएफ प्रिंटेड एंड ऑल, आई चेक एंड आई शेयर. अगर नहीं मिला, लास्ट वाज ऑन लास्ट मंडे एंड आई डोंट थिंक दैट मैंने शेयर नहीं किया है. ओके, एंड इफ आई मिस्ड आई डेफिनेटली शेयर, डोंट बी वरीड. बोर्ड वर्क कभी कभी मिस हो जाता है, बोर्ड में दिक्कत आने से, सम माइनर ग्लिच, तो गड़बड़ होती है. मैं चेक करके बेटा दे दूंगा, डोंट बी वरीड. ओके, सो एवरीवन मेक श्योर दैट यू विल हैव योर मील, देयर आफ्टर टेक सम रेस्ट. और अभी बहुत सारे फोटो देखने हैं, सोने से पहले देख के सोएंगे. जितने नाम है सबका फोटो देखेंगे, जानवर आपको बुला रहे हैं, हैव अ लुक एट देम. ठीक है, सो एवरीवन इट इज वेयर आई स्टॉप एंड टेक योर लीव. सो एवरीवन स्टे हेल्दी, स्टे ब्लेस्ड. थैंक यू, गुड नाइट.